নতুন করে নিম্নচাপ তৈরির পূর্বাভাস রয়েছে अगर हम बात करें सैनोटिक सिस्टम्स की तो एक जो कल का हमारे बैलमाग लो प्रेशर एरिया अरब सागर में था आज वो कमज़ोर होकर एक लो प्रेशर एरिया के रूप में वेस्ट सेंट्रल अरब सागर में देखा जा रहा है और ये अगले चौबीस घंटे में और भी वेस्ट नॉर्थ वेस्ट वार्ड इंडिया कोस्ट से दूर जाता जा रहा है इसका कोई प्रभाव भारत के क्षेत्र पर नहीं है इसके अलावा एक दूसरा साइक्लोन सर्कुलेशन तमिलनाडु को उसके आसपास देखा जा रहा है और अगर हम मुख्य सिस्टम की बात करें तो एक साइक्लोन सर्कुलेशन जो कल अंडमान सागर के मध्य क्षेत्र में था आज उत्तरी अंडमान सागर में सुबह साढ़े पाँच बजे देखा गया और साढ़े आठ बजे उसी क्षेत्र में अभी देखा जा रहा है अगर इसके प्रभाव की बात करें तो इसके प्रभाव में अगले 24 घंटे में एक निम्न दबाव के क्षेत्र के बनने की संभावना आने वाले 24 घंटे में है और ये सिस्टम धीरे धीरे इट इज़ वेरी लाइकली टू मूव वेस्ट नॉर्थ वेस्ट पर मतलब ये धीरे धीरे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिशा में गति करेगा और डिप्रेशन के रूप में इंटेंसीफाई हो जाएगा बाईस अक्टूबर की सुबह तक और इसके बाद ये कि चक्रवाती तूफान साइक्लो विस्तौर में बदलने की संभावना है तेईस अक्टूबर तक पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी में और इसके बाद ये मूव करेगा उत्तर पश्चिम दिशा में और पहुंचने की संभावना है 24 अक्टूबर की सुबह तक उत्तर पश्चिम जो बंगाल की खाड़ी और उसी उड़ीसा वेस्ट बंगाल जो सुदूर तट है वहाँ तक इसके 24 अक्टूबर तक पहुँचने की सुबह तक संभावना है इस सिस्टम्स को भारत मौसम विज्ञान विभाग लगातार जो है मोनीटर कर रहा है इसकी वेबसाइट हमारी जो वेबसाइट मौसम डॉट आई एम डी डॉट गॉव डॉट इन उस पर बुलेटिन अवेलेबल है आर एस एम सी न्यू डेली की वेबसाइट को आप विजिट कर सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं दिन दिनांक के हिसाब से चेतावनियों की तो डे वन में हैवी टू वेरी वे रेनफॉल इस सिस्टम के प्रभाव में अंडमान निकोबार आइलैंड्स में होने की संभावना है दक्षिण प्राथिवी भारत में भारी वर्षा का दौर जैसा अभी देखा जा रहा चलता रहेगा तमिलनाडु केरला कर्नाटका तटीय आंध्र प्रदेश इसके साथ साथ जो गुजरात और महाराष्ट्र का क्षेत्र आज वहाँ पर भारी वर्षा होने की संभावना है ठंडे स्तर की गतिविधियाँ मध्य प्रदेश विदर्भा छत्तीसगढ़ उड़ीसा और साउथ दक्षिण प्राथिव भारत के साथ साथ गुजरात में भी जारी रहने की संभावना है पश्चिमी मध्य प्रदेश खासतौर से जो दक्षिणी पश्चिमी मध्य प्रदेश का क्षेत्र वहाँ पर एक कप पॉकेट्स में ओला ब्रष्ट भी आज होने की संभावना है अगर इस इक्कीस तारीख की बात करें तो दक्षिण पादीप भारत और महाराष्ट्र में भारी वर्षा का दौर जारी रहेगा मध्य प्रदेश में दौरबा छत्तीसगढ़ गुजरात महाराष्ट्र दक्षिण पादीप भारत तो की एक्टिविटी देखी जाती रहेगी और अंडमान नगोगा दीवस में इक्कीस तारीख को हैवी हैवी टू वैरिया है भी यानी कि भारी से भारी वर्षा होने की संभावना है अगर हम बाईस तारीख की बात करें तो बाईस तारीख की जो दक्षिण पादीप भारत है खासतौर से तमिलनाडु केरला और दक्षिण एंडियन कर्नाटक वहाँ पर भारी वर्षा हो सकती है और महाराष्ट्र गुजरात और मध्य प्रदेश और दक्षिण भारत और पूर्वोत्तर राज्यों में ठंडे की गतिविधियाँ देखे जाने की संभावना है अगर हम तेईस तारीख की बात करें तो तेईस तारीख को कमोवेश वैसी स्थिति लेकिन जो मुख्य जैसे हम बता रहे हैं कि जो एक साइक्लोन स्टॉर्म तेईस तारीख के आसपास जो बनने की संभावना है ईस्ट सेंट्रल बंगाल उसका प्रभाव देखना शुरू हो जाएगा और उड़ीसा में खासतौर से जो तटीय क्षेत्र उड़ीसा के वहाँ पर वर्षा की भारी वर्षा की शुरुआत हो सकती है उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में ठंडे स्टॉन की वृद्धि हो सकती है और जो गंगी पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र वहाँ पर भारी वर्षा की शुरुआत हो सकती है और तेईस तारीख को ही नागालैंड मणिपुर और त्रिपुरा आसम मेघालय में भारी वर्षा हो सकती है तमिलनाडु केरला दक्षिण कर्नाटक के में भारी वर्षा तेईस तारीख को भी जारी रहने की संभावना है 24 तारीख को भारी वर्षा में बढ़ोतरी होगी और ख़ास जो वेदर रहेगा वो उड़ीसा और गंगे पश्चिम बंगाल में रहेगा रेड कलर उड़ीसा के लिए है यानी कि वहाँ पर भारी से भारी वर्षा कुछ स्थानों पर और एक्सट्रीमली रेनफॉल बीस सेंटीमीटर से ज़्यादा की वर्षा चौबीस तारीख को देखे जाने की संभावना है और हैवी टू वेरी रेनफॉल जो गंगे पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र वहाँ पर होने की संभावना है उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में भी भारी वर्षा चौबीस तारीख को देखे जाने की संभावना है पूर्वोत्तर के राज्यों में खासतौर से नागालैंड मणिपुर त्रिपुरा और असम मेघालय में भारी वर्षा चौबीस तारीख को रहेगी कुल मिला के तारीख को इंटेंस रेनफॉल की एक्टिविटी उड़ीसा और गंगे पश्चिम बंगाल में देखे जाने की संभावना है पच्चीस तारीख की बात करें तो उड़ीसा में कमवेज वैसी स्थिति रहेगी पच्चीस तारीख को भी एक्सट्रीम वेव रेनफॉलॉल जारी रहने की संभावना रहेगी और गंगे पश्चिम बंगाल में भी हैवी टू वेरी वे रेनफॉल बनी रहेगी छत्तीसगढ़ और उत्तरी तटीय आंध्र प्रदेश में पच्चीस तारीख को भी भारी वर्षा हो सकती है छब्बीस तारीख की बात करें तो इंटेंसिटी में वर्षा में कमी आएगी परंतु भारी वर्षा उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में छब्बीस तारीख को भी होने की संभावना है अब हम बात करेंगे विंड वार्निंग की जो कि फिशरमैन के लिए बहुत उपयोगी है अगर अंडमान सागर की बात करें तो अंडमान सागर में 21 अक्टूबर तक 35 से 45 गस्टिंग में पचपन किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं जारी रहने की संभावना है ईस्ट सेंट्रल बेव बंगाल की बात करें यानी कि पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी की बात करें तो वहाँ पर चालीस से पचास अगस्त में साठ किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं इक्कीस अक्टूबर को रहेंगी और पचपन से पैंसठ अगस्त में पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएँ बाईस तारीख की शाम से चालू हो जाएंगी और बढ़कर सत्रह से अस्सी अगस्त में नब्बे किलोमीटर तेईस तारीख शाम से लेकर के चौबीस तारीख की सुबह तक वहाँ देखे जाने की संभावना है और उससे हुआ जो पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी वेस्ट सेंट्रल बंगाल जो है वहां पर भी 45 से 55 गस्टिंग में पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं तेईस तारीख से लेकर के 24 तारीख तक देखे जाने की संभावना है उत्तर बंगाल की खाड़ी की बात करें तो वहाँ पर चालीस से पचास गस्टिंग में साठ किलोमीटर तक की हवाएँ तेईस तारीख से शुरुआत सुबह से हो सकती है और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ेंगी और गेल गेलबेंड पहुँच जाएगी सौ से एक किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएँ चौबीस तारीख़ की शाम तक और अगर हम तटों की बात करें उड़ीसा पश्चिम बंगाल तटों की तो वहाँ पर 40 से 50 गस्टिंग में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की तक की हवाएं की शुरुआत तेईस तारीख़ की शाम से हो सकती है और धीरे धीरे बढ़कर के बढ़ गेल गेलबेंड में परिवर्तित होने की संभावना है और उस टाइम स्पीड हो सकती है है 100 से लेकर के 120 किलोमीटर प्रति घंटे की हवाएं 24 तारीख की नाइट से तो यह अपडेट है और इसी को हमने इस मैप में सेडेड रीजन में दिखाया यहाँ पर फेशर बांधने के लिए चेतावनी जारी की है कि वहां पर फेशर को जाने से बचना चाहिए